ball as well as leather ball is concerned. Good decisions are given in this tournament, and that is going to continue. So here we can see team Shantadurga Thivaram assembling in the middle, planning what I think should be done. Word of advice from the captain, and slowly we can see the pack of players will move to take the charge and take their positions all over the field. Meanwhile, requesting the openers of Chirag 11 has won the toss and they are fielding. So the pack of players of Chirag 11 is about to spread on the field to take their positions. And a team meeting is going on between Shantadurga Tigers. I must say them Tigers because they have won the match, snatched the match in the last over. And not to forget a big name, silent killer, I must say. It's none other than Virendra, popularly known as Mama from right from his younger days. And Mama is a devastating batsman. So far, he is giving the chance, opportunity for the young Turk to do much of the scoring in the match. But now it is a high time, and he definitely will look to show why he is been still opening. Even the young lads are in the team, and why he has earned that respect. If you go anywhere in Goa, as far as floodlight is concerned, if you ask any player or any spectator who is Mama, then definitely only one club will flash in their mind, and that is AC Milan. That is the importance of Mama. Let's see what he can do in the finals. So far, a short cameo in the semi-finals, 267 the boundary, that has actually worked for the Shantadurga Thivaram. So stage is set, umpires will be out in a flash, and the mega finals on the roll. Myself, Sagar Gosavi, with the team of commentators, Jay Bosley and Krishna Devji, doing it for the final time into the finals. And all three will be heard by the spectators. So during the second semi-finals, more than 700 viewers were watching the semi-finals. Now we are about to start the begin the finals. Right now the viewers also having their dinner, taking rest, and soon they are going to come out, join online in large numbers as the mega final is about to happen. Rupesh, the bowler for Chirag 11, and the silent killer, I must say, is at the non-striker's end. And Pranay, the slaughtering batsman on the striking end. This is going to be a very good contest as both the teams are playing on this very ground. For the final time in this tournament, a floodlight cricket tournament, All Goa Panchayat Municipality, organized by New Generation Sports Club. And let me tell you, this is the 18th edition. 18 is the jersey number of the most devastating batsman and the number one batsman when it comes to batting, Virat Kohli. Let's see what 18 brings the fortune for both the teams. Right arm over the stumps. First delivery right into the block wall, no chance for Pranay. Mama wanted a single, denied by Pranay as there was a hint of risk. Meanwhile, Rupesh starts with a dot ball. And as usual, the extra player, doesn't matter, it may come in any sort of time in the inning. New man in is Runish.
Runish. Run means loan. So let's see whether he can repay the loan as per the name. Runish means he is in a debt. Debt of the players to score some runs. And only decent hitting and the runs will clear his debt. Into the finals, Runish on the striking end. Runish facing Rupesh. Rupesh, the successful bowler so far. 2 wickets taken by Rupesh and just given 1 run. I beg your pardon, not a single run is scored, and now the run has come. Maybe a commentator's curse. What was looking to be made an over has been spoiled by a run. So any player who is going to hit 3 sixes in the last over, you are going to fetch 200 rupees from proprietor of Sushanti Sports. Either 3 sixes or 3 wickets. Oh my dear, there's a wonderful connection and the ball sails out of the boundary rope. Mama strikes and Mama is making a comeback in this finals. The inning continues that he has left in the semi-finals and the same stretcher continues. Mama has got huge responsibility on his shoulders. Let's see whether he can fulfill the demands of his team and the viewers that are watching live, courtesy Goa Livecast. Manjit Dibola. And that's a wonderful strike to the covers. No chance for the fielder as the ball was towards his left hand. Even the tallest guy of the team could not stop the ball. So you can see how much power was behind the ball and the distance that ball has traveled. That sixer takes the total to 13. Now, Shantadurga has got the momentum and they are on a roll. Courtesy a big six from Mama, followed by another six from Runish. And Runish, oh my dear, what a player! Strikes in the similar area right now towards the covers and the second sixer. So the debts are about to be paid. One more six will fetch you 500 rupees, my dear. Take a note, and it's opportunity for you. A sixer, hat trick of sixes will get you 500 rupees. And another six will take the total to. Another six will take your total furthermore to 25. Right now, total is 19. So let's see whether Runish can get 500 rupees from Gaurish Fatte or a decent delivery from the bowler. And a yorker delivered. Third wicket goes down, and that too clean bowled. All 3 wickets shaking the timber. Lovely delivery. Yorkers are the one that are going to make the batsman trouble. Lovely delivery bowled by Manjit. 2 sixes and a wicket in this over. Score is halted at 19. Second over in progress. Still, Mama is at the crease at the non-striker's end. 3 more overs to be bowled after this over. Lot of things are going to happen out in the middle. In the finals, this is going to be a good contest. And Gaurish is back telling me another scheme. So there's a cash prize of 300 rupees for the spectators. If any spectator catches the ball out of the boundary rope, you'll get a cash prize of 300 rupees from Gaurish Fatte, the proprietor of Sushanti Sports. Meanwhile, another dot ball. Nail in the coffin. These dot balls will definitely going to cost the batting side. And what a confident delivery bowled by Manjit to boost the confidence and the morals of the fielding team. Good context is on. And a word of advice from Virendra, alias Mama, to Newman in Pradeep.
Let's see what Pradeep can do after this short advice. Meanwhile, Manjeet, right arm round the stumps. Pradeep strikes along the carpet towards the square leg. Just a single. Meanwhile, two is the call. Rightly denied at the right moment. Otherwise, there was an element of risk in form of run out. And Mama is on striking end. Let's see whether Mama can connect in this over to take the total. Furthermore, as the second over is on. So far, 20 on the board. Word of advice, short meetings are going on between the keeper and the bowler, as well as two batsmen out in the middle, planning how to carry on with the inning. Second over in progress. Score is 20 onto the board for loss of 3 wickets. And Chandradurga are moving at the healthy run rate of 10 runs per over. Final delivery of this second over. A 6 will boost the morals of the batting side, and a dot ball will take the confidence little down. Mama on the strike again, low fielder, a chance of a catch. Fielder, tall guy, and he doesn't miss, and that is the prize of wicket. Back to the pavilion. That has put half of the curtains so far for Chandradurga, but never know. It may be anyone's day. Any player in the good form can snatch and take the match out of the contest. So if the batting team crosses 50 run-up mark, then team will get cash prize of 500 rupees from Gaurish Patte, the proprietor of Sushanthi Sports. And any batsman, if it's a ball out of the compound, then that batsman will get 300 rupees from Gaurish Patte, the proprietor of Sushanthi Sports. Rupesh going to deliver the third over of the inning. First ball has been hit and straight to the keeper, fumbles second time and catches the ball on the third attempt. Pradeep back to the pavilion. Let's see who is going to be the new man. Utkarsh, the new man in, will join Hiru. Let's see who is going to be at the striker's end. Whether both the batsmen have crossed, no, they haven't. So new man in, Utkarsh on the striking end, Hiru at the non-striker's end. And what a decent deliveries that have been pitched by Rupesh. So far, decent line and length, bowled by Rupesh, restricting the batting side from going the par score. Good strong strike, there's a chance of a catch. Fielder from the square leg is not going to miss, and sixth wicket down. And that is going to be fourth wicket for Rupesh. In fact, two wickets in two deliveries. Let's see whether Rupesh can take a hat-trick. New man in is Ajay on the striking end. Chance for Rupesh to get a cash prize of 500 rupees and a hat-trick. So far, Gaurish Patte is very happy because none of the prizes have been claimed by any player that he has announced. Chance of a hat-trick. Let's see whether Rupesh can take a hat-trick and snatch 500 rupees from the wallet of Gaurish Patte. Rupesh right arm over the stumps. Ajay on the striking end. Switch it attempted. No connection, leaves the ball to travel to the keeper.
and that hat trick is missed. But a decent line continued by Rupesh. What a bowler. So far has given only one run and he is bowling the second over of his quota. Meanwhile, low full toss. But ball is way inside the boundary rope. Let's see what is the decision of the umpire. And the fielder has touched the rope. So sixer, second six in this over. The first six has come in the previous over and the second six of Rupesh's over has come in the second over. But a decent over bowled by Rupesh. That sixer takes the total to 26. Third over in progress, score is 26 for the loss of 6 wickets. Still 2 overs to be bowled after this over. Rupesh, right arm over the stumps. Another try, but straight to the tallest guy at the cow corner. Fifth wicket for Rupesh. Seventh wicket down, back to the pavilion. And final delivery is remaining of the third over as well as the second over of Rupesh. Let's see whether Rupesh can take one more wicket or the incoming batsman will go for the glory shot. New man in is Akash. So last delivery of the third over. So far, Rupesh has taken 5 wickets and given only 13 runs. If Rupesh gets a wicket on this delivery, then 300 rupees cash prize is on. And Gaurish Patte, first 300 rupees has claimed by Rupesh from your wallet. For the further 2 overs, I would like to request and ask Krishna Devji, Devoke Dev, not the Mahadev, but Krishna, right now going to give the further details. Meanwhile, Utkarsh, Rupesh, you can collect 300 rupees from Gaurish Patte, the fat guy besides me. Where Pavilion asa, or Gaurish Patte munda to maja side in asa to, 300 rupees to ditlo tuka. Over to Krishna Devji. काफी नाजुक हालत मैदान पर 8 विकेट पर 26 ओह फील्ड पर बैठ गया वहां पर एक खूबसूरत माहौल मैदान पर जिस तरह से ये गेंदबाजी हो रही है मैदान पर लेकिन मैं कहूंगा रात का भले समय हो देर है हो चुके मतलब 12 बज चुके लेकिन अगर आप 40 तक पहुंचते एक अच्छा टोटल रहेगा सामने से फाइटिंग टोटल लेकिन सामने वाली टीम की भी तारीफ करनी पड़ेगी क्या किफायती गेंदबाजी की साथ साथ कुछ बाउंड्रियां रोकी गई कुछ अच्छे कैचेस रखे गए इसके बलबूते पर ये मैच बिल्कुल अच्छा मैदान पर वापस खेल 3 छक्के 500 रुपए का इनाम है और लेग स्टंप के बाहर वाइड बॉल का इशारा वाइड के साथ स्कूल स्कोर 27 पर पहुंचा टीम का गोवा लाइव कास्ट के माध्यम से आपको ये मुकाबले दिखाए जा रहे हैं यूट्यूब के माध्यम से निखिल डांगी साथ साथ उनके साथ अभिजीत निस्नेहाल और ये 9वां विकेट निकलता हुआ और शुभम ये जोड़ियां 3 उनके 2 कैमरामैन एक कैमरामैन की भूमिका में एक दृढ़ स्कोरर और हमारे साथ जो कि आज स्कोरिंग पर जो कि भाई बैठे हुए भाई सर आपका स्वागत इस मैच के दरमियान गौरा जी का और एक स्कोरर जो कि दिग्गज स्कोरर सांगे प्ले में लगभग 6 साल जिसने स्कोरिंग की विराट तेंदुलकर भी आज इस मैच का आनंद उठा रहे विराट सर आपको भी हार्दिक बधाई है इस मैच के बारे में साथ साथ को तो 9 विकेट निकल चुका आखिरी जोड़ी मैदान पर
आखिरी जोड़ी मैदान पर, फाइनल एक तरफा लग रहा है क्रिकेट, टोटल अब 27 है सामने से। जिस तरह से बॉलिंग की गई ना, खूबसूरत बॉलिंग है मैदान पर। आज नीलेश तारी हमारे साथ मौजूद नहीं है, वो भी इस यूट्यूब पर इस मैच का आनंद उठा रहे। नीलेश सर आपका हार्दिक स्वागत इस मैच के दौरान। यहाँ से भी आप देख रहे हैं मुकाबला, ओ स्वीप करने का प्रयास किया, वहाँ पर गेंद विकेट कीपर के ऊपर से निकल चुकी है, हालांकि एक रन निकलेगा वाइट के साथ, एक 22 के साथ, मतलब दो रन मिलते हुए और 29 पर टोपी का टोटल पहुंचा। एक खूबसूरत माहौल है मैदान पर, लेकिन टोटल चाहिए 40 चाहिए मेरा अंदाज, अगर 40 बनते ना तो मजा रहेगा मैच में। ओ इस बार हवा में लॉन्ग ऑन थ्री मारेगा पर, और 10 विकेट समाप्त, मुकाबला लगभग फाइनल का, पहली मर्तबा इस मैदान पर 10 विकेट जो कि निकल, मतलब पूरी टीम ऑल आउट हो चुकी है और सिर्फ नामा मात्र जीतने के लिए 28 रन मैच को जिससे पीछे। हेलो, थैंक यू कृष्णा देव जी। परत एकदा सर्व क्रीडा रसिकांचं या क्रिकेटच्या मैदानावर हार्दिक स्वागत। न्यू जनरेशन स्पोर्ट्स क्लबच्या वतीने आयोजित ऑल गोवा पंचायत आणि म्युनिसिपॅलिटी लाईट बॉल फ्लड लाईट क्रिकेट टूर्नामेंट अंतिम सामना आपण पाहताय। अंतिम सामना पूर्णपणे या ठिकाणी एकतर्फी झालेला दिसतोय। मागच्या सामन्यात प्रणय गावकरने 53 धावांची लाजवाब खेळी केली होती, मात्र आताचा या फायनलचा जर विचार केला तर त्यांचा संघ अवघ्या 33 धावापर्यंतच, एकोणतीस धावापर्यंतच मजल मारू शकलाय। म्हणजे मित्रांनो, क्रिकेट हे असं म्हटलं जातं की कालच्या सामन्यात हिरो झालेला आजच्या सामन्यात झिरो असतो, आणि आज झालेला झिरो परत उद्या हिरो बनतो, हे क्रिकेटमध्ये अनेक वेळा आपण पाहिलं आहे। आणि तोच सामना त्या त्याच प्रकारचा त्याच पटडीतला अंतिम सामना, प्रेक्षकांच्या आशा होता जशा पद्धतीच्या सेमीफायनल्स पाहायला मिळाल्या, अंतिम सामनाही त्याच पटडीतला होईल, मात्र गोलंदाजांची लाजवाब कामगिरी, त्यांना मिळाली क्षेत्ररक्षकांची उत्तम जोड, आणि त्यामुळे या ठिकाणी निश्चितपणे कमी धावसंख्येवर लोक रोखलं जातंय शांतादुर्गा टिवरेम संघाला। मित्रांनो, हा आपण सगळा क्रिकेटचा पसारा बघतोय, तो या ठिकाणी बक्षिसांचे या ठिकाणी होते, गौरेश पडते आमचे मित्र या ठिकाणी आहेत, त्यांच्या माध्यमातून सिक्सर अनेक वैयक्तिक पारितोषिकांची खैरात या स्पर्धेच्या निमित्ताने या मैदानावर आपल्याला पाहायला मिळते। लॉन्गेस्ट सिक्सरसाठी त्यांच्याकडून रोख स्वरूपाचं पारितोषिक, जो क्षेत्ररक्षक या गडग्या जो फलंदाज गडग्याच्या बाहेर षटकार खेचेल त्याच्यासाठी आकर्षक असं पारितोषिक रोख स्वरूपाचं या ठिकाणी ठेवलं आहे, म्हणजे सर्वांना समान संधी, या ठिकाणी गडी बाद करणारा हॅट्रिक करणाऱ्या गोलंदाजाला पारितोषिक, सिक्सरांचे हॅट्रिक करणाऱ्या फलंदाजाला पारितोषिक, सीमारेषेच्या बाहेर झेल टिपणाऱ्या प्रेक्षकाला पारितोषिक, अशा पद्धतीची ही क्रिकेट स्पर्धा या मैदानावर। या स्पर्धेचं प्रथम पारितोषिक रोख 60,060 रुपये आणि आकर्षक असा चषक रनरअपला मिळतील 30,030 आकर्षक चषक, सेमी लुझरसाठी रोख स्वरूपाचं पारितोषिक
सेमी लोजर दोनों संघांसाठी त्याचबरोबर बेस्ट बॅट्समन बेस्ट बॉलर मैन ऑफ द फाइनल आणि मैन ऑफ द टूर्नामेंट अशा पद्धतीचे वैयक्तिक स्वरूपाचे ही पारितोषिकांची रखलेली ही स्पर्धा आणखी एक पारितोषिक येतोय फलंदाजी करणारा संघ जो आहे दुसऱ्या डावात त्या संघाने जर हा सामना दोन षटकात संपवला तर त्यांच्यासाठी रोख स्वरूपाचं पारितोषिक या ठिकाणी गौरेश पडते यांच्याकडून पुरस्कृत केलं जातंय. त्याचबरोबर मैदानाच्या बाहेर जेल पकडणाऱ्या प्रेक्षकाला रोख 300 रुपयाचं पारितोषिक मिळेल. यॉर्कर लिंग पद्धतीचा चेंडू या ठिकाणी निर्धाव जातोय. हीच जर धावसंख्या 50 जवळपास असली असती तर अंतिम सामना रंगला असता. मात्र जर तरला थारा नसतो मित्रांनो क्रिकेटमध्ये जी परिस्थिती असते त्या परिस्थितीमध्ये तुम्हाला खेळावं लागेल. प्रणवचा हात चेंडू बॅटची कडा लागते विकेट किपर धावतोय पाठीमागे. धावसंख्या 1 सुरुवात होते या ठिकाणी आणि निश्चितपणे मी म्हणेन धावसंख्येचा जर विचार केला तर अवघ्या 29 धावा पहिल्या फलंदाजी करताना जमवत आहेत आणि 30 चेंडूमध्ये 30 धावा जमवण्याचं एक सहज आणि सोपर लक्ष मात्र ठेवलं जात आहे. मित्रांनो स्वतःचा आत्मविश्वास कधीही ढासळू देऊ नका कारण ढासळलेल्या घराच्या विटाही लोक सोडत नाहीत. संकटावर अशा पद्धतीने तुटून पडा जिंकलं तर इतिहास लिहिला जाईलच मात्र हरला तरीही इतिहासच लिहिला जाईल आणि तोच इतिहास लिहिण्यासाठी क्रिकेटच्या मैदानावर तुम्हाला लढावं लागेल. यॉर्कर लेग पद्धतीचा चेंडू या ठिकाणी ब्लॉकॉलमध्ये टाकले जा नॉन प्लेइंग डिलिव्हरी. या ठिकाणी निश्चितपणे खेळण्याचा कोणताही उद्देश नव्हता आणि त्यामुळे ही धाव गृहीत धरला जाणार नाही. चेंडू गृहीत धरला जाईल मात्र धाव धरली जाणार नाही. पंचांचा इशारा आपल्याला फलंदाजी करताना बॅट चेंडूच्या दिशेत आणावीच लागेल. पाय जर समोर आणला तर ती निश्चितपणे डिलिव्हरी अतिशय लिगल होईल मात्र धाव काही मिळणार नाही. 3 चेंडूंचा खेळ समाप्त अवघी 1 धाव धाव फलकावर 30 धावांचा पाठलाग करताना क्लीन बॉल यू मिस आय हिट. चलिए पॅवेलियन के गले पहिला गडी बात पहिला गडी तंबूच्या आश्रयाला. गौरीश पडते यांचं पारितोषिक आहे सीमारेषेच्या बाहेर जेल टिपणाऱ्या प्रेक्षकांसाठी 300 रुपयाचं पारितोषिक या ठिकाणी घोषित केलं जातं आहे. मात्र अद्याप एकही पारितोषिक या ठिकाणी गेलेलं नाही आहे. प्रणय गावकर हा एक चतुरस्त गोलंदाज खतरनाक गोलंदाज. कमी धावसंख्येचे सामने ज्या ज्यावेळी मी या खेळाडूचे पाहिले त्या त्यावेळी या खेळाडूने आपल्या संघाला विजय मिळवून देताना हॅट्रिक मुकम्मल केली तीच कामगिरी करण्यासाठी सज्ज होतोय. परत एकदा यॉर्कर पद्धतीचा ऑफ स्टंप यॉर्करचा चेंडू परत एकदा चेंडू जातोय निर्धाव एसटी रक्षकाच्या हातामध्ये. एक चांगली गोलंदाजी या ठिकाणी करावी हा मनसुबा फलंदाजीमध्ये काही केलं नाही मात्र गोलंदाजीमध्ये वर्चस्मा राखावा दबदबा राखावा या इराद्याने गोलंदाजी करताना दिसतोय तो प्रणय गावकर मैदानामध्ये. यॉर्कर लिंग पद्धतीचा चेंडू परत एकदा खेळला जातोय. एक सिंगल मिळेल सिंगल बरोबर एकूण धावसंख्या पुढे सरकते ती 2 धावा धावफलकावरती. जवळपास पहिल्या षटकाचा खेळ या ठिकाणी समाप्त होतोय. पहिलं षटक समाप्त 1 गडी बाद 2 धावा धावफलकावर. आता उरलेत 24 चेंडू आणि 24 चेंडूमध्ये जिंकण्यासाठी 28 धावांची अजूनही गरज. काय घडेल काय बिघडेल मी वारंवार सांगत असतो कारण वेळेच्या पेटाऱ्यामध्ये काय लपलंय हे कुणालाच समजत नाही मित्रांनो. आणि ते जर माणसाला समजलं असतं तर माणूस प्रयत्न करायचे सोडून दिले असते आणि घरात बसून मग हंगेरी लाल के हसीन सपने बघितले असते. या षटकात जर 2 षटकार कुठल्याही फलंदाजाने टोकले तर त्याच्यासाठी 300 रुपयाचं रोख पारितोषिक गौरेश पडते यांच्याकडून पुरस्कृत केलं जात आहे. गोलंदाजीमध्ये येतोय गोलंदाज हा बॉलर कोण रे बॉलर
बॉलर नेम उत्कर्ष यॉर्करलिंग पद्धति चेंडू थोड़ा सा कोन बनतो टप्पा पड़ल्यानंतर बाहर वळतो नागमोडी वळणीगत सरल एष्टी रक्षकाच्या हातामध्ये निर्धाव चेंडू मात्र समाप्त होतोय उत्कर्षता परत एकदा सज्ज होतोय परत एकदा तसाच चेंडू तीच री रिप्ले दाखवला जातोय तुझ्यात जर दम असेल तर माझ्या चेंडूवर आघात कर चेंडू सीमारेषेच्या बाहेर पाठव हाच इशारा हा गोलंदाज या फलंदाजाला देतोय फलंदाज थोडासा या ठिकाणी चकतोय पहिल्या दोन चेंडूवर परत एकदा स्वतःला सावरतोय उत्कर्षच्या पुढच्या चेंडूचा सामना करण्यासाठी मैदानावर तत्पर होतोय यावेळी परत एकदा यावेळी ऑफ स्टंप यॉर्करचा चेंडू काय लाजवाब चेंडू पहा चेंडू पडला कुठे आणि गेला कुठे फलंदाज मात्र ढूंढो ढूंढो रे साजना लेग स्टंप वरचा चेंडू काही इंच दुरून जातोय जरासा चेंडू आतमध्ये आला असता तर यष्ट्याला लागून गेला असता मात्र क्रिकेटचा नियम लेग स्टंपच्या बाहेरचा चेंडू वाईड स्वरूपाचा अवांतरची एक धाव बायच्या स्वरूपात एक धाव एकूण दोन धावा आणि धावसंख्या पोचते ती चार रन्सवरती चांगली गोलंदाजी करतोय या ठिकाणी उत्कर्ष असं वाटलं होतं सामना एकतर्फी बनेल की काय मात्र हा सामना निश्चितपणे रोमहर्षक होईल यात शंका नसावी कारण आणखी एक षटक बाकी आहे ते प्रणय गावकरचं आणि तत्पूर्वी हे उत्कर्ष षटक आत्तापर्यंत ठीकठाक गोलंदाजी म्हणावी लागेल फुल टॉस चेंडू यावर मोठा फटका पंचांचा नो बॉलचा इशारा आमची नजर लागली की काय असं म्हटलं तर वावग ठरणार नाही काजळाचा तिटा लावावा अशा पद्धतीची ही गोलंदाजी बिमर पद्धतीचा चेंडू नो बॉलचा इशारा सहा धावा या चेंडूवरती षटकार नो बॉलचा एक सात धावा आणि मिळेल या ठिकाणी फ्री हिटची संधी फ्री हिटची संधी अर्थात फलंदाज बाद असला तरी नाबाद असला तरी नाबाद बाद होईल तो स्वतःच्या कर्मानं म्हणजेच या ठिकाणी धावबादच्या स्वरूपात फ्री हिटचा चेंडू या ठिकाणी पाहायचा आहे यॉर्कर लेग पद्धतीचा चेंडू पायावरचा चेंडू सरळ पाय पकडतोय चेंडू निर्धाव चेंडू समाप्त होतोय मात्र हा षटकार बसला नसता तर मात्र बरंच काहीतरी झालं असतं मात्र अगरमगरला स्थान नसतं जर आत्याबाईला मिशा असत्या तर तिला मी काका म्हटलं असतं हा सांगायचा उद्देश क्रिकेटमध्ये मोठा फटका फसलेला फटका चेंडूच्या खाली क्षेत्र रक्षक मोठा हादरा मोठा गडी बाद आणखी एक गडी तंबूच्या आसऱ्याला जातोय दुसरं षटक सांगतेच्या दिशेने वाटचाल करताना धावसंख्या पोचते ती 11 रन्सवरती नवीन फलंदाज मैदानात जातोय तो साहिल अजूनही 19 धावांची आवश्यकता हा सामना जिंकण्यासाठी दोन गडी हे तंबूच्या आसऱ्याला आलेले अंतिम सामना कोण जिंकेल याची प्रतीक्षा सर्वांना उत्सुकता सर्वांना आणि उत्कर्ष आपल्या षटकातील शेवटचा चेंडू घेऊन दुरून खेळण्याचा प्रयत्न चेंडू स्विंग अँड मिस पद्धतीचा टप्पा पडतोय या ठिकाणी एष्टी रक्षकाच्या हातामध्ये विसावतोय याच बरोबर षटक संपतोय दुसरं दोन षटकांचा खेळ समाप्त होतोय आणि धावसंख्या 11 धावा धावपलकावर 18 चेंडूंचा खेळ हा शिल्लक आणि 18 चेंडूमध्ये जिंकण्यासाठी 19 धावांची आवश्यकता अब ले चलते हैं फिर एक बार हिंदी कॉमेंट्री की ओर आपको 18 गेंदों का खेल बाकी है और 19 रनों की आवश्यकता मैच में दमखम बाकी है देखना है जोर कितने बाजू कातिल में है सामने वाली बल्लेबाजी को परास्त करने वाली गेंदबाजी होती है या गेंदबाज के ऊपर काउंटर अटैक होता है ये देखने के लिए सब दर्शक आतुर है मैदान के बीच में प्रणय गावकर फिर एक बार पहला ओवर अच्छा डाला था मात्र दो रन दिए थे उस ओवर में वही गेंदबाज फिर एक बार
और इस बार खेलना चाहते थे स्विंग एंड मिस, गेंद थोड़ी सी करवट बदलती हुई हरकत करती हुई, और जब जब गेंद ने हरकत की ना तो गेंदबाज को बरकत मिलती है, और यही आपने देखा इस मैदान के बीच में। अच्छी गेंदबाजी, अच्छा दायित्व निभाते हुए अपनी टीम की नैया को पूरे कंधे के ऊपर लेकर इस मैदान के बीच में। ओ ये बाल बाल बचे, शायद बल्ले के अंदरूनी किनारे से लगी, बाल बाल बचे, यहाँ पर खुशकिस्मत रहे बल्ले ने, बल्ले को लगकर स्टंप के ऊपर ना गिरी गेंद, और जिसके चलते और एक सिंगल निकला, और सिंगल के साथ साथ टोटल पहुंचा अब 12 रन पर, 18 रनों की और आवश्यकता है। लो स्कोरिंग के मुकाबले काफी रोमर्शक होते हुए हमने देखे कई बार, और इस बार जमीन के सहारे खेल दिया, सिंगल मात्र निकलेगा, सिंगल के साथ साथ टोटल में बदलाव, टोटल पहुंचा अब 13 रन। किसी ने सोचा नहीं था इस तरह से मुकाबला घटेगा, शायद दर्शक भी सोच रहे थे कि 2-3 ओवर में मुकाबला समाप्त हो जाएगा, लेकिन क्रिकेट है दोस्तों, जब तक आखिरी गेंद डाली नहीं जाती, आखिरी रन बनाया नहीं जाता, तब तक जीत और हार का फैसला सुनाया नहीं जाता। और इस बार खेलना चाहते थे, टांगों के ऊपर थी गेंद, रनआउट का खतरा चाहिए, यहाँ पर देखना पड़ेगा, पॉपिंग क्रीज के बाहर पाए गए, विकेट का पतन, विकेट नंबर 3। बहुत ही बढ़िया प्रदर्शन मैदान के अंदर प्रणय गांवकर द्वारा, क्या गेंदबाजी की है, शायद मैं सोच रहा था 10-15 रन और ज़्यादा बनते तो और आसान हो जाता, लेकिन सामने वाली टीम जो कि बल्लेबाजी कर रही चिराग 11, अब देखने वाली बात होगी क्या ये संकट में घेरे में फंसी हुई है, और हमेशा कहा जाता है बीच मझदार में फंसी नौका यूं ही पार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती, और यूं ही किसी की जय जयकार नहीं होती। और इस बार खेल दिया था, शायद बल्ले को लगी थी, मौका था यहाँ पर विकेट कीपर के पास, और नाराजगी जताते हुए गेंदबाज, क्यों ना हो इस तरह की गेंदबाजी, लो स्कोरिंग का मुकाबला और हल्की सी मिसफील्ड हो जाए, मैच कहीं से कहीं पलटा मार सकता है, करवट बदल सकता है, ये हमने कई बार देखा है, लेकिन गेंदबाज की तारीफ करनी पड़ेगी इस गेंदबाज की, हम यूं ही किसी की तारीफ किया नहीं करते, इन खिलाड़ियों को हम नज़दीक से जानते हैं, पहचानते हैं, तभी अपने आप लफ्ज निकल आते हैं। फुल टॉस गेंद, लेकिन फ़ायदा नहीं उठा पाए, सिंगल मात्र निकलेगा इस गेंद के ऊपर, साथ साथ ओवर समाप्त होता हुआ तीसरा, 3 ओवरों का खेल समाप्त, 14 रन टोटल स्कोरबोर्ड पर, अब 12 गेंदों का खेल बाकी है और 16 रनों की और आवश्यकता मुकाबला जीतने के लिए। गेंदबाजी में और एक बदलाव, और गेंदबाजी के लिए नए गेंदबाज, अवनीश गेंदबाजी के मोर्चे पर, और देखना पड़ेगा 12 गेंदे और 16 रन, क्या मुकाबला है, क्या मुकाबले में जान अभी भी बाकी है, देखने वाली बात तो जरूर है, लेकिन गेंदबाजी शानदार हो रही है, अवनीश क्या ये ओवर काफी मायने रखेगा, 12 गेंदे और 16 रन की आवश्यकता। ओ इस बार खेल दिया है तगड़ा शॉट, गेंद सीमा रेखा के बाहर 6 रन के लिए निकलता हुआ, नो बॉल, और ये है फ्री हिट, यानी कि करवट बदलते हुए नजर आ रही है, फ्री हिट का मौका, फ्री हिट यानी कि आपको लाइसेंस मिला है जी चाहे शॉट खेलने का, आउट होने का खतरा सिर्फ रनआउट के रूप में। 12 गेंदों का खेल बाकी है और 9 रनों की आवश्यकता, मुकाबला जब शुरू हो चुका था इस ओवर में तो 12 गेंदों का खेल बाकी था और 16 रन की आवश्यकता, ये बीच में क्या कर दिया आपने, अनहोनी घटी है, और इसे कहा जाता है आमदनी अट्टनी खर्चा रुपया, पहले से मंदी और उसमें आटा गीला हो गया,
फिर एक बार गेंद सीमा रेखा के बाहर निकली, शॉट गेंद अवनीश के बल्ले, गेंद के ऊपर एक तगड़ा शॉट, बैक टू बैक सिक्सर, फ्रीट का और कैसा मौका मिलेगा यहां पर। अब मात्र मैं कहूंगा अब यहां से औपचारिकता ही बाकी है इस मुकाबले की। दर्शकों को भी पता चल चुका है मैच में क्या हो चुका है, 11 गेंदों का खेल बाकी है और जीतने के लिए मात्र 3 रनों की है जरूरत। अनुमान तो ऐसा होता है 3 गेंदे और 11 रन, लेकिन 11 गेंदे और 3 रन। ओ ये गेंद बत्तियां जलती हुई निकली, ऐसी गेंद की अपेक्षा की जा रही थी, लेकिन ये 2 छक्कों ने काम कर दिया पूरा। शायद वो फील्ड सेट कर लेते तो फ्रीट नहीं मिलती, और फ्रीट नहीं मिलती तो शायद छक्का भी नहीं जाता। अब 3 रनों की मात्र आवश्यकता मुकाबला जीतने के लिए। अंतिम मुकाबला यहाँ पर एक शुरू होता, शुरू जो है मैदान के बीच में हमारे और एक करीबी जो कि हर एक टूर्नामेंट में अंपायर की भूमिका में नजर आते नीलेश नाइक इस मैदान के बीच में मौजूद है, और नए बल्लेबाज मैदान के अंदर जा चुके हैं, मंजीत मैदान के अंदर। अब मात्र औपचारिकता बाकी, लेकिन मैच में कुछ भी हो सकता है। अवनीश फिर एक बार निकलते हुए, ओ इस बार खेल दिया, खेलना चाहते थे लेग साइड की दिशा में, गेंद निकली पॉइंट कर पॉइंट के ऊपर, एक सिंगल निकला, तब तक लेग बाइज का इशारा अंपायर का आता हुआ, और एक सिंगल के साथ साथ टोटल अब पहुंचा 28 पर। 2 रन की आवश्यकता है मुकाबला जीतने के लिए। क्या बेहतरीन रहा, वो 2 छक्के ने काम कर दिया, आउट हो गए जरूर, लेकिन 2 छक्के लगाकर अपने टीम को लगभग विजय की कगार के ऊपर लेकर आए हैं। ओ फिर एक बार प्ले डाउन, शायद देखना पड़ेगा यहाँ पर, लेकिन बेल्स नीचे नहीं गिरी है, बेल्स नहीं गिरी है, बत्ती गुल हो चुकी थी लेकिन बेल्स नहीं गिरी है। ये अनुमान हो जाता है कभी कभार, अगर आपका दिन खराब हो तो पेड़ के ऊपर बैठे हुए आदमी को भी कुत्ता काट लेता है। ये अच्छी गेंद फिर एक बार, और साथ साथ ये मुकाबले को जीता है, और चैंपियन न्यू जनरेशन स्पोर्ट क्लब की ओर से आयोजित प्रतियोगिता का चैंपियंस बन चुके हैं चिराग 11 के डैम। वेल डन, वेल प्लेड बॉयज, और रनर अप है शांता दुर्गा ट्यूरम की टीम। बैड लक लेकिन बेहतरीन प्रदर्शन यहाँ पर रहा है, और कुछ देर में यहाँ पर पटाखों की आतिशबाजी आपको देखने को मिलेगी अंतिम मुकाबले के बाद। और साथ साथ प्रेजेंटेशन के लिए यहाँ पर माइक्रोफोन सुपुर्द करते हमारे ओनर कमेंटेटर सागर के पास, सागर उर्फ सैगी, हमें यहाँ पर मौका दिया कॉमेंट्री करने के लिए इस बड़े प्रतियोगिता में। ऑर्गेनाइजरों का मैं अभिवादन करता हूं, और यहाँ आप सभी दर्शकों को भी अभिवादन करके आप सभी से विदा लेता हूं, धन्यवाद। हेलो, थैंक यू, जय बोस।